ਦਰਸ਼ਕੋ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਭਰਪੂਰ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ। ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਬੰਦ ਹੋਇਆ 233 ਦਿਨ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਜੋ ਐਵਰੀਡੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਐਵਰੀਡੇ ਇਹ ਦਿਨ ਵਧੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਦੀ ਪੀੜ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਪੀੜ ਵੀ ਰੋਜ਼ ਮਿਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਅਤੇ ਚੀਨ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਸ ਉੱਪਰ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਵੇਗੀ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲਿਖਤਾਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬਣੇ ਰਹਿਣਾ। ਦੇਖਣ ਸੁਣਨੀਆਂ ਲਿਖਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਦੇਖੋ, ਕਰੋਨਾ ਚਾਰ ਚੁਫੇਰੇ ਉਸੇ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਫੈਲ ਰਿਹਾ। ਜੀ, ਹਾਲਾਂ ਇਟਲੀ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਪਰੈਡ ਚੈੱਕ ਹੋਇਆ। ਜੀ, ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 1,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੌਤਾਂ ਔਰ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਸਪਰੈਡ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੁਣ ਮੋਰਲੀਆਂ ਸਫਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। ਸਪੇਨ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸਦਾ ਫੈਲਾਅ ਹੈ। ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕਾਫੀ ਡਾਟਾ ਸੁਪਰੈਸ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਕੰਪਲੀਟ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀਆਂ ਪੋਸੀਬਿਲਟੀਜ਼ ਨੇ। ਹਾਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮਈ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਗਿਣਤੀ ਲੱਖਾਂ ਤੱਕ ਹੋਏਗੀ ਜਿਹੜੇ ਇਨਫੈਕਟਡ ਹੋਣਗੇ। ਔਰ ਈਵਨ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਆ ਗਈ, ਯੂਜਲੀ ਜਦੋਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਡੈਥ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦਾ ਜਾਂ ਹਾਰਟ ਰੁਕਦਾ ਤਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਰੀਸਸੀਟੇਸ਼ਨ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਿਵਾਈਵ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਰੀਅਸ ਡਿਬੇਟ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਈਵਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਨਾਲ ਡੈੱਡ ਨੇ ਰੀਸਸੀਟੇਸ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸ 'ਚ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੰਸਰਨ ਪਰਸਨ ਹੈ, ਨਰਸ ਜਾਂ ਅਟੈਂਡੈਂਟ ਜਾਂ ਡਾਕਟਰ, ਉਹਦੇ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਚਾਂਸਿਸ ਕਾਫੀ ਨੇ। ਸੋ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਇੱਥੇ ਵੀ ਹਾਲਾਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਨੇ, ਇਕਾਨਮੀ ਹੋਰ ਵੀ ਵਰਸਟ ਹਾਲਤ 'ਚ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ 233 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਡਬਲ ਲੋਕਅਪ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਖਬਰਾਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਪਾਸਿਓਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟਸ ਇਹ ਅਸੈਂਸ਼ੀਅਲਸ ਇਨ ਸ਼ਾਰਟ ਸਪਲਾਈ ਇਨ ਜੰਮੂ ਐਂਡ ਕਸ਼ਮੀਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦਾ ਆਰਡਰ ਦੇ ਦੇਣਾ ਜਾਂ ਕਰਫਿਊ ਲਾ ਦਿਓ ਇਹ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਸੌਖਾ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵੀ ਇਹ ਬੜਾ ਫਲੋਪ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਘਰਾਂ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਸਪਲਾਈ ਪਹੁੰਚੇਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਹਰਾਸਮੈਂਟ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਦਾ ਇੰਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਵੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਰੋਨਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇਗੀ, ਇਹੀ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਚਾਰਜ ਫੇਰਾ ਸੁੰਝੇ। ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਨੇ ਇੱਕ ਲਾਈਟਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਗਲੀਆਂ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਫਿਰਦੇ ਕੁੱਤੇ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆਦਮ ਦੀ ਜਾਤ ਕਿੱਥੇ ਚਲੀ ਗਈ, ਇਹ ਤਾਂ ਰਾਹ ਜਾਂਦੇ ਵੱਟੇ ਮਾਰਦੇ ਸੀ, ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਲੁਕੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਹੁਣ ਬੰਦੇ ਜਾਨਵਰ ਬਣ ਗਏ ਨੇ, ਉਹ ਪਿੰਜਰਿਆਂ 'ਚ ਨੇ ਅਤੇ ਪਿੰਜਰਿਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬਾਹਰ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਬਈ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਲੁੱਕ ਗਏ ਜਾ। ਸੋ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਹਾਲਾਤ ਤਾਂ ਇਹ ਬਣੇ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਹਕੂਮਤ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਉੱਥੇ ਇਸ ਲੈਵਲ ਦੀ ਕਰਪਸ਼ਨ ਦਾ ਲੈਵਲ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਹੋਲਡਿੰਗ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਭਾਅ ਵੀ 8-8 ਗੁਣਾ ਨੇ ਔਰ ਕਸ਼ਮੀਰ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਭੁਲੇਖਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਚੀਨ ਨੇ ਜਿੱਥੋਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਸ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ, ਵਾਇਰਸ ਹੈ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਵੈਜੀਟੇਬਲਸ ਤੋਂ ਵੀ ਹੁੰਦੇ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਈ ਪੱਤਾ ਗੋਭੀ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਜੀ ਫਲਾਣੀ ਵਾਇਰਸ ਨਿਕਲੀ ਸੀ, ਉਹ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਸੋਰਸ ਹੈ ਮੀਟ। ਹਾਂ, ਇੱਕ ਮੰਗ ਉੱਠ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਐਨੀਮਲਸ ਨੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵਾਈਲਡ ਲਾਈਫ ਹੈ ਇਹਦਾ ਵੇਚਣਾ ਵਿਚਾਣਾ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨੂੰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਫਲੈਸ਼ ਜਾਂ ਮੈਡੀਸਨ ਯੂਜ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਂ ਥੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਸਕਰੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਮਗਲਿੰਗ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਯੂਜਲੀ ਨੇਚਰ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਾਇਰਸਿਸ ਹਿਊਮਨ ਬੀਂਗਸ ਨੇ ਬੈਕਟੀਰੀਆ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਹੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਐਨੀਮਲ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸੀ ਫੂਡ ਵੀ ਖਾਣ ਲੱਗ ਗਏ, ਜੋ ਹਵਾ 'ਚ ਉੱਡਦਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਟੇਬਲ 'ਤੇ ਲਿਆਉਂਦਾ ਔਰ ਵਾਈਲਡ ਲਾਈਫ ਵੀ ਲਿਆਉਂਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆਉਂਦਾ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਾਇਰਸਿਸ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਸੋ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ, ਚਲੋ ਵਾਈਲਡ ਲਾਈਫ ਦੀ ਜਾਨ ਜੇ ਬਚ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹੀ ਚੰਗਾ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਡੋਮੈਸਟਿਕੇਟ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਕਰੋਨਾ ਵਾਰ ਦੀ ਆੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰੇਡ ਵਾਰ ਅਮਰੀਕਾ ਔਰ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹ ਹੁਣ ਸਿੱਧੀ ਸਿੱਧੀ ਕਰੋਨਾ ਵਾਰਫੇਅਰ ਵੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਵਰਲਡ ਹੈਲਥ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦੋ ਰਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਨੇ ਕਿ ਚਾਈਨਾ ਨੇ
जिस तेजी दे नाल ये ठीक है इनिशियली उन्होंने किन्नी देर लुका के रखिया नहीं रखिया अमरीका ने दिती इस डिबेट च जे असीं ना भी जाइए वन सिक्स स्टेज ते वुहान वर्गा थां जिथे सब तो ज़्यादा यूनिवर्सिटियां ने उन्होंने प्रोविंस उत्थे हंड्रड्स ऑफ केसिस आए जिस एग्रेसिव अंदाज उन्होंने ये ते कंट्रोल पाया अज वुहान खुर के चाइना आम वांग है और ये नहीं है भी ताइवान ताइवान भावें उहदे गुआंढ च है जां होंगकोंग उन्होंने भी इनिशियली इस सारे नूं उस सीरीयसनैस दे नाल लिया और उन्हों का लैवल वो नहीं बनया जिवें यूरोप बनया जां अमरीका तो ट्रंप साहब साडे ये कहंदे सी भी ये की है कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है जी ये एवें एक हाइप क्रिएट कीती है हुण कहंदे ने कि हजारां सुसाइड कर जाणगे जे मैं खोल दित्ता दूजे नूं हुण वर्ल्ड हैल्थ ऑर्गेनाइजेशन जिन्हां जिहड़ा एप्रीशिएबल है जिन्हां दे हाई कमांड के चाइना ने किवें कंट्रोल कीता इस गल दे भी ट्रंप नूं तकलीफ होई और ट्रंप ने और उन्हां दे रिपब्लिकन दो सैनेटर्स ने इस दे उत्ते जिहड़ा उह तंज कीती है उन्होंने कहा जी ये तो चाइना का स्पोक्समैन बन गया वर्ल्ड हैल्थ ऑर्गेनाइजेशन क्योंकि चाइना ने ना सिर्फ इनू कंट्रोल किया उन्होंने $20 मिलियन वर्ल्ड हैल्थ ऑर्गेनाइजेशन जी जिनेवा बेस्ड है यूएन की बॉडी है ये सारे क्योंकि हम अमरीका हम होते हैं दे थले ये तो यूनाइटेड नेशंस नू एक्सेप्ट ही नहीं करते इन्होंने तो इवें है कि शूदर किवें ब्राह्मण के नेड़े आके बैठ जाए भी असी ब्राह्मण है असी कंट्रोल करते हैं यूएन भी जनरल असैम्बली 193 या 194 मैंबर ने उन्होंने मतिया कौन पुछता है जेडे पांच ब्राह्मण बन के बैठे ने सिक्योरिटी कौंसल वीटो पावर लैके अमरीका उन्हों का सरगण है सारे का सो इन्हों ये तकलीफ है कि यूएन दे विच या WHO जो किसी ने तारीफ की और इन्होंने चाइना ने WHO की भी तारीफ की और फंड भी दते और खबर है कोरोना वायरस क्राइसिस प्रेजिडेंट शी प्रेजिज WHO's रोल आफ्टर ट्रंप एक्यूजिज हैल्थ एजेंसी ऑफ साइडिंग विद बीजिंग ट्रंप ने तो सीधा सीधा ही वर्ल्ड हैल्थ ऑर्गेनाइजेशन को कहा जी तुम रल गए हो बीजिंग के नाल और द वॉर ऑफ वर्ड्स बिटवीन US एंड चाइना ओवर द ओरिजिन्स ऑफ डेडली कोरोना वायरस हैव एक्सटेंडेड टू वर्ल्ड हैल्थ ऑर्गेनाइजेशन एज चाइनीज प्रेजिडेंट शी जिनपिंग प्रेज्ड इट्स रोल इन एडवांसिंग ग्लोबल बैटल अगेंस्ट COVID-19 amid his American counterpart Donald Trump's criticism that UN health agency sided with Beijing and people are unhappy with its people kehde aap hi hai ja ohdi party de hi apne senator ne so main is nu agge na le jaawa khabar nu par eh vi ek afsosnak hai ki duniya mar rahi hai bajaye ke is de world health organization aur eh nahi bhi unu belittle kar rahe hai Trump world health organization nu अपने हैल्थ एक्सपर्ट सारे अपनी FDA उन्होंने जो कह रहे जी क्लोरोक्विन सब ठीक कर देगी हूँ कह रहे भी लॉकडाउन असं किमें कर दीए ये अमरीकन जेड़े बाहर आके लड़ना ज्यादा बेहतर है बीमारी नाल अंदर सुसाइड करन नाल हूँ ये अनफॉर्चुनेट है कि किस किस्म के मौके ते इस किस्म के दूषणबाजी हाँ और इन्नी ग्रेट कंट्री जी होप ऑफ द जिन्हों तुसी डेमोक्रेसी के हवाले नाल असी देखते हैं जां इस नूं एक अमेरिकन ड्रीम दे थले दुनिया भर चो लोग आउंदे ने सो हुण मैं तुहानूं पोडियम देने साडे कोल डॉक्टर साहब बहुत सारे मैसेज ने साडे शुक्रिया करदे हां आपां सो आसिम दुग्गल जी कहंदे डॉक्टर साहब फील वेरी बैड नो डाउट इंडिया डज इट इन अफगानिस्तान एंड सुरिंदर सिंह जी सानूं फतेह बुलाउंदे ने एंड साडे कोल मिस्टर उमर जी दा मैसेज आया कहंदे ने इंडिया और अफगान हकूमत की अच्छी दोस्ती है याद रखो गुरुद्वारा हमला आई डोंट नो सो सीकिंग मीना खान जी दा मिस कीता जी कि इंडिया इज बिहाइंड दिस सो ऑब्वियसली कैन टेल दे कांट टॉलरेट द लव बिटवीन सिक्स एंड मुस्लिम्स बिल्कुल तुसी ठीक फरमाया सीकिंग ट्रुथ जी कहंदे ने सत श्री अकाल डॉक्टर साहब व्हाट हैपेंड इन अफगानिस्तान इज ए क्लियर साइन ऑफ सबोटेजिंग मुस्लिम एंड सिख ब्रदरहुड एंड नॉट ओनली रा बट NDS is also involved. नहीं देखो मकसद तो उन्हों का इस हारमन इस आपसी सांझ नूं तोड़ना भी है कश्मीरियों नालों तोड़ना भी है सबक सिखाना भी है भी तुसी CA और दूसरों के खिलाफ मुसलमानों के नाल खलोते हो। साजिद हुसैन जी कहते हैं सिख मुस्लिम भाई भाई अफगानिस्तान
मैन रा का अफगानिस्तान में में और रा का काम है. हाँ जी सो सीकिंग ट्रूथ जी कहते हैं पपेट प्रेसिडेंट ऑफ अफगानिस्तान ऑन सेल एनीवन हु हैज मनी कैन यूज दिस मैन फॉर देयर डर्टी वर्क इट्स टाइम मुस्लिम्स एंड सिख स्टैंड टुगेदर शोल्डर टू शोल्डर लव टू ऑल एंड पीस. नहीं देखो जी दूसरी घटना क्रिमेटोरियम के उत्ते अटैक की हुई जिद बच्चा जख्मी है जब हूँ ये जिम्मेवारी कि अफगानिस्तान की हकूमत की है कि जे एक घटना वापरी है तो उन्होंने सिक्योरिटी दो वैसे गुरद्वारे भी सिक्योरिटी देना जोड़ा है उन्हों का काम से. सो य मतलब यह है कि ये जनाब जड़े ने यह भी नाल हो सकता है उन्होंने भी ना दस्या हो रहा अपना खेड खेड दी है पर ये कोई शक नहीं कि एक पपेट है और ये दूसरे अटैक का होना अनगार्डेड उन्होंने उत्थे रखना ये शो करता है भी इन्हों के को है ही नहीं हकूमत काबल नू भी ये रन नहीं कर सकते जी. प्रॉपर. सलीम दिन जी कहते हैं कि डॉक्टर साहब पाकिस्तान गवर्नमेंट बारे अरसे बड़े अरसे तो आईसिस दी अफगानिस्तान विच आन ते खबरदार कर दी रही क्योंकि ये पाकिस्तान वास्ते भी डेंजरस है. हाँ बिल्कुल बिल्कुल और सो अमरीका भी इन्हू रैकगनाइज करता है इसलिए माइक पोम्पियो ने अपनी स्टेटमेंट जिसे उन्होंने कंडेम किया है दो बार आईसिस नू बिल्कुल खतरा किया है. जी. सो बलविंदर सिंह जी कहते हैं खालसा जी ये काम है ना अफगानिस्तानिया राह का ही है. सलीम दिन जी कहते ने रब शदत शाहिद शायद हो शहीद शहीद शह हो वाले दे वालों दे परिवारां नू परिवारां नू सबर हिम्मत दे. सो बहुत फिर उन्हां शुक्रिया दा जी. मैसेज है कहते ने सो सैड सो बैड डॉक्टर साहब रब तबाह करे इना जालम जालिमां जालमां नू जिन्हां ने ए जुल्म किता. सो अरशद राजा जी हमेशा तरह सानू कहते ने कि खुश रहो खालसा जिंदाबाद. उन्होंने कहा अमरिंदर सिंह बुट्टर जी कहते ने वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह. बीमारी बहुत माड़ी है अफगानिस्तान विच जिस जथेबंदी ने किया उस विच कोई सियाणा ही नहीं सोचणगे कदों खालसा एड नू भी मदद तो सोचना पवेगा. इस पिछे कोई भी हो सकता है नहीं देखो ये पेड मरसनरी होंगे ने जी. इन्हों ने सोचन साचन का नहीं होंगे ये पहाड़े दे ते लियांदे होंगे ने और काम है इंडियन एजेंसियां दा जी इहदे बारे बलविंदर कोई सिंह शक जी नहीं कहते है. ने खालसा जी ये मुसलमाना अते सिखां दी आपसी सांझ नू नफरत करते हैं. हाँ बिल्कुल सो ठीक है मैंग माइंड जी कहते ने कि डॉक्टर साहब माई मेगा हार्ट माइंड. बस मैंगा हाँ माइंड जी कहते हैं डॉक्टर साहब माई हार्ट गोल्स टू एवरी सिख फैमिली अफेक्टेड बाय अफगानिस्तान मिसाइकर द सो कॉल्ड इस्लामिक स्टेट इज द वेरी स्टेट हु हैज किल्ड मोस्ट मुस्लिम्स इन सीरिया इराक लीबिया दे आर नॉट मुस्लिम्स. नहीं ये तो इन्होंने ही खड़ा किया सी और हुण भी वो एजेंसियां दे हत्थां च खेल रहे ने जी मनिंदर सिंह बुट्टर जी कहते हैं मर्सनरीज. जी. हाँ सो मनिंदर सिंह बुट्टर जी कहते हैं कि सच्चे मुसलमान का यह काम लगता नहीं पिछे कौन है. सो सुरेंद्र सिंह जी कहते हैं वाहेगुरु जी ये सारा काम इंडिया दी एजेंसियां का काम है होर किसी ने नहीं करना. मुसलमान वीर साढ़े भराइयां भरा भरा हाँ वो साढ़े नाल नहीं इदा कर सकते. ये सारा काम इंडिया गवर्नमेंट का है 100% एक ही हल है अपना खालसा राज तुसीं समुंदर नूं कुजे च बंद कर दिता जी. कि अल्टीमेटली पोलिटिकल पावर अज असी सॉफ्ट टारगेट हैं क्योंकि बेकरे हैं. जी फारा साबिर जी कहते हैं कि बहुत अफसोस है जिसने भी ये हवानियत वाला काम किया है बहुत गलत काम किया है. बहुत सो शुक्रिया मैंगा मैट जी फरिया कहते जी. ने दे ओनली किल द इनोसेंट इन द नेम ऑफ इस्लाम बट अल्लाह इज वॉचिंग एंड वी नो इस्लामिक स्टेट इज बेसिकली द नैटो स्टेट इजराइल एंड देयर लेटेस्ट फैमिली मेंबर इंडिया. हाँ कोई शक नहीं है ये सारे मर्सनरी इकट्ठे किए हुए ने. जी सीकिंग ट्रूथ जी कहते हैं हु इवन इन देयर राइट माइंड रीड टू टेक इंडियन मीडिया सीरियसली हु सॉरी होल वर्ल्ड नोज हाउ क्रेडिबली दे आर लायर एंड रेंट ए मीडिया इज इंडियन मीडिया. पर सीकिंग ट्रूथ जी गल है भी अपने लोगों जिन्हों को होर साधन इंटरनेशनली ना वो शौक है ना देखण दे ने वो बहुत वार इस प्रभाव नूं कबूलदे ने इसलिए जदों तक तुसीं इन्हां नूं भन्नदे नहीं ये किते ना किते असरअंदाज हो जांदे ने. जी साहब सुनानी जी अपना सानू प्यार भेज देने एंड मेरे ख्याल टाइम भी हो गया डॉक्टर साहब मेरे ख्याल ब्रेक ते चले जाइए जे तुसी कहंदे हो ते हाँ जी मैसेज मैं बहुत सारे ने. मोहम्मद चौधरी कहंदे ने डॉक्टर साहब एंड सिस्टर नीलम जी अब हम सिख और मुसलमान दोनों को समझ आ गया है इस सब के पीछे कौन है और थैंक यू कह के उन्होंने खालिस्तान जिंदाबाद किया है. जी जिंदाबाद जिंदाबाद. शाहजहां अहमद डॉक्टर जी साहब एम कहने ने इंडिया इज टेरर स्टेट IS इज एक्चुअली एन एलियन ऑर्गेनाइजेशन स्पॉन्सर्ड बाय इंडियन रॉ एंड अफगान इंटेलिजेंस नेक्सस
पाकिस्तान हैज़ नथिंग टू डू विद इट, बिल्कुल जी तुसी ठीक फरमाया। और बिल्कुल मेरा ख्याल है भी सो हुण मैनी असीं मैसेज ने असीं वैसे भी बाकियां तो माफ़ी चाहते माफ़ी हैं। और चाहते हैं असीं लिखण लई बहुत बहुत हाँ, धन्नवाद तुसी तुहाडा यूट्यूब के उत्ते जदों ये अपलोड हो जाएगा जी, उहदे थले मैसेज लिखो जी, तो फिर असीं अगले दिन भी इस नूं शेयर कर शेयर सकते कर हैं। सकदे। हाँ जी व्यूअर्स असीं चाहवांगे कि तुसीं साडे नाल इसे तरह ही बने रहना। मिलते हैं छोटे जिहे वक्फे तों बाद।